हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देखे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 80 5G के बारे में। एंड गाइस, आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस, अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आप सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप जीबोर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको सेकंड वाला ऑप्शन शो करता है, प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस वाला ऑप्शन दिया जाता है, तो आप इसे ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद कर सकते, ऑफ कर सकते। तो गाइस, यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।